एबे भी आंचलिक पाणीपाग विज्ञान केन्द्र पक्षर पाणीपाग को नहीं एक बड़ खबर सामना को आसी। सूचना अनुଯାयी आसूची आउ एक लघुचाप। यही सब जिले में 29 तारिख जाए अति प्रबल वर्षा बिजुड़ी घड़घड़ी सहित प्रबल वर्षा नहीं वार्निंग जारी कला पाणीपाग विभाग। लगातार पछकु पछ दुईटी लघुचाप सारा ओडिशा भिजिबा सहित एथर पार्वण वर्षा धोईजिब। लघुचाप प्रभाव में आंचलिक पाणीपाग विज्ञान केन्द्र पक्षर 29 तारिख जाए प्रबल वर्षा चेतावनी दिया सतर्कता जारी कर। लघुचाप वर्तमान उत्तर पश्चिम बंगोपसागर में तथा पश्चिम बंग संलग्न उत्तर ओडिशा उपकूलवर्ती अंचल में सक्रिय रही। यह प्रभाव में गत 24 घंटा मध्य प्रबल अति प्रबल वर्षा होती। कोरापुट जिलार नंदपुर अंचल में सर्वाधिक 10.1 मिलीमीटर वर्षा रेकर्ड कर। आसंता 3 दिन पर्यंत राज्य में अति प्रबल वर्षा होगा नहीं विभिन्न जिला को ऑरेंज वार्निंग जारी होता आंचलिक पाणीपाग विज्ञान केन्द्र निर्देशिका मनोरमा महांती कहते। तेबे आसंतु नजर पकाइबा आसुथिबा दुईटी बड़ लघुचाप प्रभाव में 29 तारिख पर्यंत राज्यर केउं सब जिले में बिजुड़ी घड़घड़ी सहित प्रबल वर्षा होबार संभावना रही और केउं जिला को अलर्ट जारी कर भुवनेश्वर स्थित आंचलिक पाणीपाग विभाग। से नहीं भिडियो संपूर्ण अपडेट जानिबा किंतु ता पूर्व भिडियो को गोटे लाइक करंतु एवं भिडियोटी को आपण मानक सांगसाथी मानक अधिक रु अधिक मात्रा शेयर करंतु। जदि आम चैनल रे आपण प्रथम थर भिडियो देखुचंती ताहले एबे ही चैनल को सब्सक्राइब करी पाखरे थिबा बेल आइकन को प्रेस करी ऑल नोटिफिकेशन को ऑन कर रखंतु। एवं आपनक अंचल में वर्तमान पाणीपाग किपरि अछि एहा सहित आपण माने एही भिडियोटी को केउं जिल्ला रो देखुचंती हमको निहाती भाबरे गोटे कमेंट करी जणांतु। सूचना अनुसार आगामी 24 घंटा मध्य गांगे उपत्यका उपर सक्रिय रहितबा लघुचाप क्षेत्र दुर्बल हबो। एहा पर सेप्टेम्बर 25 तारिख सुधा पूर्व केंद्र एवं संलग्न उत्तर बंगोपसागर में आउ एक लघुचाप क्षेत्र सृष्टि होबार संभावना रही। लघुचाप पश्चिम उत्तर पश्चिम दिग को गति करने को थिबा बेले प्राय 26 तारिख बेलू उत्तर पश्चिम एवं संलग्न पश्चिम केंद्रीय बंगोपसागर दक्षिण ओडिशा उत्तर आंध्र प्रदेश उपकूल में अवपात रूप नेबार संभावना रही। सेहीपरि 27 तारिख में यह दक्षिण ओडिशा उत्तर आंध्र प्रदेश उपकूल अतिक्रम करिबो। उभय लघुचाप प्रभाव में राज्य में प्रबल अति प्रबल वर्षा होगा नहीं आंचलिक पाणीपाग विज्ञान केन्द्र चेतावनी जारी करिछि। बुधवार अर्थात गतकाली झारसुगुड़ा संबलपुर सुंदरगढ़ को अति प्रबल वर्षा होगा नहीं चेतावनी जारी कराଯାଇथिला। सेहीपरि आज प्रबल वर्षा होगा नहीं केन्दुझर मयूरभंज बरगढ़ सुवर्णपुर देवगढ़ बौद्ध और अनुगुल जिला को येलो वार्निंग जारी होइतिबा बेले बाकी समस्त जिला को बिजुड़ी घड़घड़ी सह 30 रु 40 किमी बेगर पवन बहिबा नहीं सतर्कता जारी करा जायछि। गुरुवार अर्थात आज ठारू रविवार पर्यंत वर्षार परिमाण वृद्धि पाइबो बोली पाणीपाग केन्द्र पूर्वानुमान करिछि। समुद्र अशांत रहिबा जगु गभीर समुद्र को जाइतिबा मत्स्यजीवी मानकु घर को फेरी आसिबाकू निर्देश दिया जायछि एवं 27 तारिख जाए माछ धरिबा पई बारण करा जायछि। बस या थिला आजिर पाणीपाग संबंधी मुख्य खबर। प्रत्येक दिन एमिति लेटेस्ट अपडेट पाइबा पई आम चैनल सहित जोड़ी होई रुहंतु। एबे ही चैनल को सब्सक्राइब करी पाखरे थिबा बेल आइकन को प्रेस करी ऑल नोटिफिकेशन को ऑन कर रखंतु।